आज सुबह तो मैं 5 बजे से पहले ही उठ गया, फिर पानी पिया, पानी पीकर ब्रश किया। मेरी बियर्ड काफ़ी बड़ी हो चुकी थी, इसीलिए शेव किया आज मैंने। मशीन काफ़ी बढ़िया चल रही थी, इसलिए जल्दी शेव कर पाया। फ्रेश होकर मैंने की फिर एक्सरसाइज। स्ट्रेंथ इंक्रीज करने के लिए लगाए पुशअप्स, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए की साइड कोर एक्सरसाइज। फिर जाकर लिया गौ माता जी का आशीर्वाद। थोड़ी देर पपीज के साथ टाइम पास किया। ये है मेरे HRX के शूज़, जो ऋतिक रोशन का ब्रांड है, मैंने ऑनलाइन मंगवाए थे। मेरे रूम के फैंस काफ़ी गंदे हो गए थे, इसीलिए साफ़ करने पड़े मुझे आज। जब तक मैं फ़ैन साफ़ करता हूँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।